इस वीडियो में हम आयुर्वेदिक काढ़ा के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, जो ये आयुर्वेदिक काढ़ा है आपको मार्केट में 20 रुपये की एमआरपी पे अवेलेबल है। इसका कार्य क्या होता है, ये क्या काम करता है फ्रेंड्स? इससे खांसी, जुखाम, सर्दी, बुखार, हीपिंग कफ, निमोनिया, गले की खराश तथा सीने में जमी हुई पुराने से पुराने कफ को बाहर निकालकर फेंकता है। इसको यूज करने की विधि क्या है? इसको हम 1.5 लीटर पानी को तब तक उबालेंगे पानी में डालकर जब तक इसका 1/3 पानी बॉयल होकर जल न जाए। ठीक है फ्रेंड, इसको फिर सुबह खाली पेट और शाम को खाली पेट सेवन करना है।